पीत्य जम्बो फल चारु भक्षण उमा सुताम शोच विनाश कारक नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकज शशांक चक्रम सकरीत कोंडलम सपीत वस्त्रम सरसेरु वक्षणम सहार वक्ष स्थल कोष्ठ वैश्रियम नमामि विष्णु शिरसाद पुरमुदाम नीलांबुदश्याम मलकोमलांगम शीता समारोपित वाम भागम पाणो महासायक चारु चापम नमामि रामं रघुवंशनाथम वंशी विभूषित करा नवनीर दावत पीताम्बरा तरुण बिंब फलाधरोष्टात पूर्णेन्दु सुंदर मुखादर बिंद नेत्रात कृष्णात् परम किमपि तत्त्वमहं जाने ये सभी भाति भूधर सुता देवापगा मस्तके बाले बाल विदुर गले जगरन यशोरशी ब्याल रात सोर्यं भोति विभूषण सुरवर सर्वाधिप सर्वदा सर्व सर्वगत शिव शशि नम श्री शंकर पातु माम शुक्लां ब्रह्म विचार सार परमां मध्यां जगद व्यापिनी बिना पुस्तक धारिणी वेदां जाड़ा अंधकारापयां हस्ते सप्तिक मालिकां च ददति पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरी भगवती बुद्धि प्रदां शारदां अतुलित बल धामम एम शैलाप देहम धनुजवन कृशानु ज्ञानि नामग्रगणम सकल गुण निधानम बानराणाम दिशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि तत्रेव गंगा यमुना त्रिवेणी गोदावरी सिंधु सरस्वती से सर्वाणि तीर्थानि बसंतु एतत् इत्रा सुतोदार कथा प्रसंग ये शाम कथा त्रिजताप पाप हरणी भक्ति योग वर्धनी मोक्ष दायिनी अष्टादश पुराण अंतर्गत श्रीमद भागवत कथा प्रारंभ दे निगम कल्प तरोर गलितम श्री हरि स्मरण कुर्वं तु श्री हरि नमः हरि शरण
Yeah.
ચોડી પૃથ્વી ને લ્યા આ જળ પર સ્થિર કરી. ઈનાક્ષ દૈત્યને માર્યો ઓર જળ પર સ્થિર કરી એ જગ્યા પર વિશ્રામ કાલ કરી. સુખદેવ જી કહે રહ્યા રાજા પરીક્ષિત ને આ કથા સુખદેવ જી સુના રહ્યા ગંગા કિનારે રાજા પરીક્ષિત ને. સુખદેવ જી કહે રહ્યા કે રાજા જકી ટેમ વાળા ભગવાન પૃથ્વી સ્થિર કરે ઓર આપ અંતર ધ્યાન હો ગયા અર બ્રહ્મા જી ને કહે ગયા બ્રહ્મા જી આપ 52 કરોડ યોજન લંબી ચોડી પૃથ્વી હે સૃષ્ટિ રચો આ જતા જતા પ્લોટ કાટો અર બસો. બ્રહ્મા જી સ્વામી ઉમરનું શત્રુપા એક સ્ત્રી પુરુષ કો જોડો પ્રગટ કર બ્યાવ કર તપસ્યા કરને ભેજ્યા. બે સ્વામી ઉમરનું શત્રુપા 10,000 વર્ષ તે તપસ્યા કરી. તપસ્યા કરે જના પૂર્ણ બ્રહ્મ પરમાત્મા આદિ પુરુષ ભગવાન બા પર પ્રસન્ન હોયા. શાર ગુજા કો રૂપ ધારણ કર પીળી પીતાંબરી પહેરે પીળો રેશમી દુપટ્ટો લગાડ્યો જડાઉ મુકટ કાનામાં મત્રા કદ કુંડલ કોસ્તુભ મણિ ભેજંતી માળા પહેરડા ભુજબંધ બાંધેડા આ સાક્ષાત બ્રહ્મ પરમાત્મા સ્વામી મનો શત્રુપાને દર્શન દિયા. ચારે ભુજામાં શંખ ચક્ર ગદા પદમ ધારણ કરેડા સ્વામી મનો ચરણામાં સાષ્ટાંગ દંડોત પ્રણામ કર્યો પરિક્રમા કરી ઓર સ્તુતિ કરી. નારાયણ ભગવાન સ્વામી મનો ને કહ્યું સ્વામી મનો તું જો ચાવે મારકનો વરદાન માં તારી તપસ્યાઓમાં પ્રસન્ન હું. સ્વામી મનો કહ્યું મહારાજ મારો બડી ભૂલ ઉગી જો મેં આ તપસ્યા કરી યાની સૃષ્ટિ ઉત્પત્તિ કે ખાતર સંતાન પેદા કરવા ખાતર આ તપસ્યા મેં જે મુક્તિ મોક્ષ ખાતર કર લેતો તો આજ મારો કલ્યાણ થતો. ભગવાન કહે નહીં સ્વામી મનો તું જેકો પહેલી સંકલ્પ લેર બેઠો અને મનમાં વરદાન બોલ દેશ અબ મન ચલાય તમે મેં વરદાન કોઈ મિલી તને જા મેં તારી તપસ્યા પ્રસન્ન હું. મેં તને કહું એક દિન મેં તારા ઘરા સંતાન રૂપ કે મેને જન્મ અંતર ધ્યાન હો ગયા. સ્વામી મનો શત્રુપા બ્રહ્માજી કે આયા. બ્રહ્માજી ને આર કહ્યું મહારાજ મેં તપસ્યા કર આ ગયા. બ્રહ્માજી કહ્યું આ ગયા તો 52 કરોડ યોજન લંબી ચોડી પૃથ્વી પડી સંતાન પેદા કરો અને બસાવો ઘણી ઘણી પડ્યા ને તું પહેલી મને કયો જળજળાકાર આ જગ્યા પડ્યા જેના સ્વામી મનુ શત્રુપા આપની ગ્રસ્ત ચલાવને લાગ્યા. એ ગ્રસ્ત ચલાવે જહાં કે 3 તો બેટા હો અને 2 બેટા હો. 3 બેટા હવે આકૃતિ દેહુતિ ઓર પરશુતિ નામ કી. 2 બેટા હવે ઉતાનપાદ ઓર પ્રિયવત નામ. એ 5 સંતાન સ્વામી મનુ કો હોય. ઉતાનપાદ સ્વામી મનુ કે જાણે કે બાદ માં રાજગદી પર બેઠે એ રે 2 રાણીયા હોય સુરુચિ ઓર સુનીતિ નામ કી. સુરુચિ કે એક ઉત્તમ નામ કો બેટો હોય ઓર સુનીતિ કે દુર્વ નામ કો બેટો ઓર પ્રિયવર્ત. નારદજી કે કેનો જ્ઞાની બન જાવે ઓર ઓ બનમેદાર મંદ્રાચલ પાઠ કરે તપસ્યા કરને લાગ જાવે આવે બાદ કમાન આવે. બ્રહ્માજી કે સ્વામી મનુ કે સમજાણે કે બાદ માં આવે ઓર ગુસ્તિ ચલાવે. આખી કથા બાદ માં આસે. પહેલી સુખદેવજી રાજા પરીક્ષિત ને કહે રહ્યા રાજા પેલી મેં લડક્યા કે બારે મેં તને બતાવું
अति देवोति और परसुति नाम की तीन बेटियां हुई। आकृति को ब्याह रुचि प्रजापति ऋषि के संग है करियो। आकृति को ब्याह रुचि प्रजापति ऋषि के संग करे। देवोति को ब्याह किन संग करियो जो को मैं तुम्हें बताऊं, ध्यान देख करके सुने। राजा आई दिना के मां एक कर्दम ऋषि नाम के ब्रह्मा जी के संतान और एक कर्दम ऋषि भी वन में जा और पहले 10,000 वर्षा तक तपस्या करी। सज्जू का मैं 1,00,000 वर्ष की उम्र होती आदमी जब 10,000 वर्ष का ही घना तपस्या कर और मन में विचार करो बाद में ब्याह कर और बाद में सृष्टि रचन को बढ़िया धार्मिक संतान उसी भाग्यवान उसी जहां 10,000 वर्ष आता है कर्दम ऋषि तपस्या करे जहां बैकुंठनाथ कृष्ण भगवान प्रसन्न हुआ और दर्शन दिया चार बुद्धा को रूप धारण कर जहां कर्दम ऋषि प्रणाम कर परिक्रमा कर हाथ जोड़ा विष्णु भगवान क्यों कर्दम ऋषि था कि तपस्याओं में प्रसन्न हूं बोलो कहीं बरदान दे क्यों महाराज मैं संतान पैदा करना चाहे ब्याह करना चाहे तपस्या जहां विष्णु भगवान क्यों आ बात तो मैंने मालूम कहते ब्याह करना चाहे तपस्या करी और 10,000 वर्षों तक मैंने भजियो तो जाओ मैं थाने क्यों थाने कर कहीं सगाई करना था फिर लू को नहीं पड़े मैं थाने तपस्या के बदले घर बैठे ही पढ़ना हूं आज के 3 दिन स्वामी मनोर शत्रुपाश आपकी देवती नाम की बेटी ने सागे जाए और थाको अट घर बैठे ही ब्याह कर जाए 3 दिन ब्याह थाको जय सीधे मना मत कर जाए कर्दम ऋषि के हमारा 10,000 वर्ष तब के बच गए मना कर दो और विष्णु भगवान कर्दम ऋषि ने क्यों क्यों कर्दम ऋषि इतनी गहरी तपस्या करी हो ये बात है थके गहरा मैं भी संतान रूप से जन्म है ले अब आप कहते हैं विष्णु भगवान की आंखें में आंसू की धारा आ गई प्रेम का आंसू आ गया प्रेम का आंसू क्या आया विष्णु भगवान मन में विचार करो देखो देखो अरे एक ब्याह करना है संसारिक सन सुख है जकर कातर मन 10,000 वर्षों तक बचे हैं ब्याह तो ये ही जंतो जो पहले 10,000 वर्षों तक हमारी तपस्या करी है अब ब्याह कराना चाहता है प्रेम को आंसू आयो वो आंसू नीचे जमीन पर पड़े हो जमीन पर पड़े हो जना बेको पानी पड़ी गयो आंसू पानी पड़ियो ना बटे कुंड सो बन गयो जब विष्णु भगवान आपकी आंख रा आंसू वरदान दियो के जे कोई मारे जी जल के मैं ना नासी आंसू का पानी में तो वो आदमी जन्म जन्मांतर का पाप धो दे पवित्र हो जाए और बताया है एक बिंदु सर नाम को तीर्थ बन गयो एक बूंद पड़ी तो आंसू जब बिंदु सर नाम को तीर्थ बन गयो आज भी कुरुक्षेत्र में है सुखदेव जी कह रहे कि राजा अब आज चर्चा जगह जगह चाली कह रहा है कर्दम ऋषि का आश्रम में बिंदु सर नाम को तीर्थ है भी मैं स्नान कर पाप है डूब जावा आदमी का पवित्र हो जावा अब बात स्वामी मनु ही सुनी जब स्वामी मनु के कान्ना में 3 दिन सुबह सुबह बात पड़ी है आपकी रानी ने किया है सारे जहर कर्दम ऋषि को आश्रम अरबी आश्रम में बिंदु सर नाम को तीर्थ है कि मैं स्नान करे आदमी का जन्म जन्मांतर का पाप आप ही चला स्नान करिया वहां स्वामी मनु की रानी क्यों चालो महाराज शत्रुपा के चालो नया से जब स्वामी मनु को मोह इस देव की बेटे में ज्यादा हो जा देवती क्यों पिताजी मैं चालू क्यों चाल बेटा तू चाल
जहीने रथ में बिठा ली। अब स्वामी मनु शत्रुपाल के उतू ए तीनों आश्रम में स्नान करने तय गया। तीनों स्नान करने जावे है जा कर्दम ऋषि का आश्रम कमाने बिंदुसर तीर्थ में नहा और आश्रम देखने तय घूमने लागे। उन्होंने तीजो दिन उग्यो कर्दम ऋषि एक एक दिन का डा बे सुबह नहा धो तैयारी हो घोड़ा छोड़ा लिया पैर कपड़ा और आश्रम में चारो मेर नजर गुडो मिली ककड़े राजा रानी आयना दिखे ए छात पर चढ़ चढ़ देखे ककड़े आना आश्रम में आया। कर्दम ऋषि ने स्वामी मनो शत्रुपाल देव ते तीन दिखा नहीं जरा लागो कोट जो नीचा आया आ और आश्रम बिछाया और दरिया बिछाई गिड्डी लगा और गोमु की आत्मा ले रिया कल्डा और बैठ के धन राजा ठावत रहे धन जो भगत है। राजा रानी देवते घूमता घूमता स्वामी मनिया भी मकान का सार कर निकलिया कुटिया का सार कर आगे महात्मा जी बैठे माला भरा स्वामी मनु के चला महात्मा जी ने प्रणाम कर लिया सत्संगत कर लिया जहां महात्मा जी जा प्रणाम कर सन बैठ गए तीनों महात्मा जी माला पूरी कर और स्वामी मनु ने पूछो आओ राजा जी आओ कुनो आ रही हो क्यों मैं तो आपका तीर्थ में स्नान कर रहा आर कर्दम ऋषि ज्ञान की बातों छेड़ी देखो एक बटन ज्ञान की बात स्वामी मनो को दिमाग में जच गयो अरे महात्मा बड़ा जोर का है बड़ा तपस्वी है साहब आपका देवती ब्यारी जे मैं तो देवती को ब्याह वाले संग करते बार का चरणा की सेवा कर छोरी जन्म सफल कर ले से ऐसा महात्मा आपने जोई बन जा जहां रानी ने किया जहां रानी कही जच गई देवती ने पूछो भी नहीं जच गई जना जना स्वामी मनु आजोड़ क्यों महाराज एक अरदास कर्दम ऋषि मन में विचार करा बस बैठो के नो बताओ तो सुनो मत अग्नि को करा कोई बैठो जा क्या मारा मारी बेटी आ गया उतरी नारद जी का मुंडो आपकी प्रसन्नता सुनी कोई ना इरे दिमाग में आ जचगी के मैं कर्दम ऋषि की चरणा की सेवा कर जन्म सफल करूंगा तो महाराज आपका सागर क्या करने चाहे आपकी मां ने क्यों दिल मां मन क्यों दिल मन कर्दम ऋषि क्यों क्यों राजा जी आप बड़ो आदमी प्रसन्न हो मत कोई चीज देवे बिना ले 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 नचनु नहीं नत तो बाद में पक्षाताप हुआ धोखा हुआ ये बात पर था कि आज क्या उपाय कोनी मैं तैयार हूं ऐसा में मनो शत्रुपा राज्य हुआ कर्दम ऋषि मन में विचार कर रहे मैं तो अड्डी को खड़ा कोई नटू के अंदर धन स्वामी मनो भी टेम ही पंडिता ने बोला अरे भी दिन सौ निकल गयो अरे विधि विधान हो आपकी बेटी देवती को ब्याह कर्दम ऋषि के साथ कर दियो विधि विधान हो ब्याह कर और कर्दम ऋषि ने क्यों मारा अबार में तो ये तीर्थ में नहाना है साकेत के लिया को नहीं